वेलकम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम इस लोकल मार्केट में मिलने वाले ऑडियो मॉड्यूल के बारे में बात करेंगे। तो इसके तो छोटा मोटा एम्पलीफायर बढ़िया से चल जाता है, लेकिन कोई प्रोफेशनल एम्पलीफायर इसके साथ कनेक्ट करते हैं तो अच्छे से काम नहीं करता है, बेस क्वालिटी उतना बढ़िया नहीं देता है। तो हमारे एक सब्सक्राइबर भाई ने कमेंट किए थे कि कौन सा मॉड्यूल इस्तेमाल करें उसके आउज़ो एम्पलीफायर में। तो आज हम इस मॉड्यूल की कुछ मॉडिफिकेशन बताएंगे जिससे साउंड और बेस क्वालिटी कुछ हद तक आपको अच्छा मिलेगा। तो देखिए दोस्तों, ये कई तरह की मॉड्यूल मेरे पास है। ये नया वाला जो मॉडल है इसमें ब्लूटूथ है, ये पुराना वाला मॉड्यूल है तो इसमें ब्लूटूथ नहीं है। देखिए दोस्तों, ये जो फ़िल्टर कैपेसिटर लगा है, ये कैपेसिटर ये जो मेन आईसी के बिल्कुल पास रहना चाहिए, नहीं तो इसमें नॉइज़ की प्रॉब्लम आता है। तो मैंने इसकी डाटा शीट को चेक किया है, लेकिन ये जो सर्किट बनाते हैं चाइना से तो इसका डिज़ाइन उतना अच्छे से फॉलो नहीं करता है। देखिए दोस्तों, ये जो मॉड्यूल है इसका कैपेसिटर आईसी के कुछ पास लगा है तो इसका डिज़ाइन कुछ ठीक है। ये जो मॉड्यूल है पुराना वाला, तो इसका भी कैपेसिटर आईसी से बहुत दूर है, तो इसका भी डिज़ाइन एकदम बेकार है। तो इसमें नॉइज़ की प्रॉब्लम आता है। तो हम पहले देखेंगे तो इसका नॉइज़ कैसे हटाए। तो पहले हमको फाइंड आउट करना पड़ेगा कि पॉजिटिव सप्लाई ये आईसी पे कहाँ पे इनपुट हो रहा है। थोड़ा सा मुश्किल काम है, लेकिन हम कोशिश करेंगे। अगर मिल जाता है तो हम वहाँ पे एक कैपेसिटर लगा देंगे जो कि 10 वोल्ट और 47 यूएफ का है। तो हम मीटर की मदद से फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं। फाइंड आउट करेंगे कि आईसी में कहाँ पे पॉजिटिव सप्लाई जा रहा है और कहाँ पे नेगेटिव सप्लाई जा रहा है। देखिए दोस्तों, इस आईसी का ये जो कैपेसिटर लगा है यहाँ पे पॉजिटिव सप्लाई है और इस साइड में नेगेटिव सप्लाई है। तो हम क्या करेंगे, ये कैपेसिटर हम वहाँ पे उसके साथ ही पैरेलल में जोड़ देंगे, क्योंकि एसएमडी कैपेसिटर निकालना थोड़ा मुश्किल है। तो हम क्या करेंगे कि वो कैपेसिटर एसएमडी कैपेसिटर भी रहने देंगे, उसके साथ ही पैरेलल में ये वाला कैपेसिटर कनेक्ट कर देंगे। आपको पॉजिटिव नेगेटिव का अच्छे से ध्यान रखना है, तो इससे कि नॉइज़ की प्रॉब्लम बहुत कम हो जाएगा। और एक काम आप कर सकते हैं, अगर आप पेन ड्राइव यूज़ नहीं करते हैं तो आप इसको बैटरी से पावर दे सकते हैं, जिससे नॉइज़ बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा। देखिए दोस्तों, मैंने ये जो बड़ा वाला कैपेसिटर इसमें कनेक्ट कर दिया है। अब दोस्तों देखिए, इसकी बेस क्वालिटी इम्प्रूव करने के लिए ये जो लेफ़्ट और राइट चैनल आउटपुट है ऑडियो का, तो उसके साथ आप देखेंगे, फाइंड आउट करेंगे तो सीरीज़ में आपको 2 कैपेसिटर लगा हुआ मिलेगा, ऐसे ही छोटे छोटे कैपेसिटर। ये जो एसएमडी कैपेसिटर है, ये इससे अगर साउंड आउटपुट जाएगा, ये 2 कैपेसिटर लगा है हमको मिला है। तो ये कैपेसिटर क्या करता है कि हमारे बेस और ट्रैवल क्वालिटी को लिमिटेड कर देता है। तो हमको इसके साथ भी पैरेलल में 2 सेम कैपेसिटर कनेक्ट करना है, जो कि 10 वोल्ट और 47 यूएफ का है। तो ये कनेक्ट करते समय आपको पोलैरिटी की तरफ ध्यान नहीं देना है, किसी भी डायरेक्शन में आप लगा सकते हैं, लेकिन ये जो मेन कैपेसिटर आप वोल्टेज में लगाए हैं उसको आप पोलैरिटी देख के लगाना पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों, ये जो ब्लूटूथ चिप है इसके साथ भी आप सेम कर सकते हैं, सेम काम आपको इसके साथ भी कर सकते हैं। ये जो ऑडियो मॉड्यूल आता है इसके साथ ऑलरेडी ऑडियो इनपुट के साथ सीरीज़ में वो छोटे एसएमडी कैपेसिटर लगा हुआ है। तो आप क्या कर सकते हैं, अगर इससे आप मॉडिफिकेशन के बाद इसमें साउंड देंगे तो इसकी एसएमडी कैपेसिटर की वजह से कोई भी अच्छा क्वालिटी का साउंड आपको नहीं मिलेगा। तो आप क्या कर सकते हैं कि ये जो 2 कैपेसिटर लगा है इसके साथ भी आपको सेम काम करना है। यहाँ पे भी आप वो बड़े वाले 10 वोल्ट और 47 यूएफ का कैपेसिटर पैरेलल में कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन ये छोटा सा एम्पलीफायर में उतना खास इम्प्रूवमेंट नहीं देखने को मिलता है। तो ये मॉडिफिकेशन करने के बाद आप बड़े वाले एम्पलीफायर के साथ इसको कनेक्ट करके चेक करें कि साउंड क्वालिटी में कितना फ़र्क आता है, और हमको कमेंट करके बताएं क्या रिज़ल्ट देखने को मिल रहा है।
जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।